नमस्कार भाई और बहनों। आज हमारा देश जो है बड़ी ही कठिन परिस्थिति से गुजर रहा है। आज जो ये वायरस आज भारत को अपनी चपेट में लिया है, इससे काफ़ी लोगों का जीवन त्रस्त हो गया है। और ऐसी परिस्थिति में हमें सभी भाइयों के साथ खड़ा रहना चाहिए और जो भी भाई दिक्कत में है, परेशानी में, हमें उसका सहयोग करना चाहिए। और मैंने भी आप भाइयों के लिए मैं आपको एक नुस्खा बताना चाहता हूँ जो आपका इस वायरस में भी काम करेगा। और आपको ये वायरस जो सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है वो हमारी इम्यूनिटी को प्रभावित करता है। इससे हमारी इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है और इसी इम्यूनिटी को मजबूत करने के लिए मैं आपको एक आयुर्वेदिक नुस्खा बताना चाहता हूँ। ये एक आयुर्वेदिक नुस्खा आपकी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर हो जाती है उसको मजबूत करेगा। और आपको यदि संक्रमित भी हो गए हैं तो उसको भी ये नुस्खा आपको काफ़ी मदद करने वाला नुस्खा है। मैं आपको इस नुस्खे के बारे में बता देना चाहता हूँ कि किसी भी भाई को फेफड़ों की या श्वास की कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उसमें ये चमत्कारी काम करता है। और पहली खुराक में ही आपको पूर्ण आराम देने की इस नुस्खे में ताकत है। ये नुस्खा आप लिख सकते हैं और यदि ज़रूरतमंद कोई भाई है या फेफड़ों की प्रॉब्लम से परेशान है, खांसी है, मलगम है, या उसको उसकी ह्यूमिडिटी ज़्यादा कमज़ोर हो गई है तो इस नुस्खे को अवश्य प्रयोग करें। और ये बहुत ही साधारण नुस्खा है, आप इसे घर पर भी बना सकते हैं। और इसको मैंने खुद परीक्षित करा है और काफ़ी भाइयों पर मैंने इसका प्रयोग भी करा है। मैंने खुद अपने परिवार पर इसका प्रयोग कराया और बहुत ही सफल सिद्ध नुस्खा है। ये फेफड़ों की आपकी कोई भी कैसी भी खांसी हो, आपकी ह्यूमिडिटी कमज़ोर हो गई हो, उसमें ये बहुत ही सफल सिद्ध नुस्खा है। आप इसे नोट करें और ज़रूर आपको लाभ ये करेगा। ये मेरा एक विचार है आप इसे अवश्य नोट कर लें। इसमें आपको मैं लिखवा देना चाहता हूँ, आप इसे नोट कर सकते हैं। इसमें एक पीपल आती है जो आपको मसाले वालों की दुकानों में मिल जाती है। बड़ी पीपल आप इसमें ले सकते हैं, छोटी भी ले सकते हैं। बड़ी पीपल आपको इसमें 10 ग्राम लेनी है। और हल्दी भी आपको पिसी हल्दी बिल्कुल प्योर, या तो आप साबुत हल्दी को पीस लें और प्योर हल्दी होनी चाहिए, इसको भी आपको 10 ग्राम लेनी है। और एक फिटकरी की भस्म होती है उसको भी आपको 10 ग्राम लेनी होती है। मैं आपको उसको बता देता हूँ कि पीपल जो पंसारी या मसाले वालों की दुकान पर मिल जाती है, इसको आपको तवे पर भूननी है। ऐसी आपको हल्दी भी तवे पर भूननी है। और फिटकरी, कच्ची फिटकरी को भी आपको तवे पर भून कर इसकी भस्म बन जाती है। पहले ये पानी सा बनता है और धीरे धीरे सफ़ेद होकर सूख जाती है तो इसकी भस्म तैयार हो जाती है। इन तीनों चीज़ों की मात्रा भी मैं आपको लिखवा देता हूँ। 10 ग्राम पीपल आपको लेनी है, हल्दी भुनी 10 ग्राम लेनी है और फिटकरी भस्म आपको 10 ग्राम लेनी है। इन तीनों चीज़ों को आपको मिला के चूर्ण बना लीजिए इसका। और जिस रोगी को, जिस भाई को फेफड़ों की दिक्कत है या श्वास लेने में दिक्कत आ रही, मलगम आ रही या खांसी तो आपकी ये तत्काल एक पुड़िया में ही समाप्त कर देगी। एक पुड़िया में आपको आराम मिल जाएगा। लेकिन 3 से 4 यदि पुड़िया आप ले लेंगे तो आपको खांसी की प्रॉब्लम भी कभी दोबारा नहीं होगी। तो इसमें आपको इस मिश्रण को आधी चम्मच, यदि वयस्क आदमी है या लेडीज़ है तो आधी चम्मच, 2 चम्मच शहद से इसे चाट ले। और यदि बच्चा है तो चौथाई चम्मच। इसको आयु के अनुसार थोड़ी कम मात्रा में या ज़्यादा मात्रा में देख ले और इसे शहद से चटा दे तो पहली पुड़िया में आपको तत्काल आराम मिल जाएगा। और आपकी जो ह्यूमिडिटी कमज़ोर हो गई है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी आपको ये बढ़ाता है और बड़ा ही सफल सिद्ध नुस्खा है। यदि इसी के साथ में आपको एक बहुत ही
अमृत नुस्खा बताना चाहता हूँ। जिन भाई को ज़्यादा संक्रमित से शिकार हो गया है, या कोई यदि आपको किसी भी तरह का वायरस आपको चपेट में ले रखा है, तो यदि इसके साथ में आप ताज़ा गिलोय, जो आपको कहीं भी गली मोहल्ले में बेल मिल जाती है, उसकी जो उसकी कलम काट ले, 10 दो दो एक उंगली, लगभग 10 ग्राम या 20 ग्राम आप उसकी कलम ले ले, और इसमें आपको तुलसी के पत्ते 7 से 8 पत्ते आपको आसानी से मिल जाएंगे, और नीम के पत्ते 5 से 6 पत्ते। इन तीनों चीज़ का यदि आप एक कूट पीस के काढ़ा बना लेते हो, और किसी भी संक्रमित भाई को या बहन को इस काढ़े को पिलाते हो, तो ये बड़ा ही अमृत नुस्खा है। कैसा भी संक्रमण हो, कैसा भी वायरस हो, इसको समाप्त करने में, इसको आपकी ह्यूमिनिटी को पावर करने में, आपकी जो सेल्स कमज़ोर हो गई उसको ठीक करने में ये बड़ा ही सिद्ध नुस्खा है। इसको भी आप दिन में 2 से 3 बार रोगी को यदि पिलाते हो, तो वो पूर्ण रूप से उसको आराम मिल जाएगा। ये भी बहुत ही बढ़िया, क्योंकि अमृत जो हमारी गिलोय होती है वो एक अमृत के समान मानी जाती है। और तुलसी और जो हमारे नीम के पत्ते, ये एंटीबायोटिक के रूप में काम करते हैं। बहुत ही ये भी आजमाया नुस्खा है। इसको भी यदि आप संक्रमित भाई को, या यदि किसी को दिक्कत है, यदि ज़्यादा ही प्रॉब्लम है, तो उसको आप ये दे सकते हैं। और ये जो नुस्खे हैं ये देसी नुस्खे हैं, इन्हें आप आजमाएं, क्योंकि आजकल डॉक्टर ज़्यादा फीस ले रहे हैं और बहुत ही पैसे की तंगी लोगों पे आ रही है। आप घर में भी बैठकर ये छोटे छोटे नुस्खों का यदि प्रयोग करते हैं, तो आपको काफ़ी रोगों में आराम मिलता है, और बहुत ही अच्छे ये नुस्खे होते हैं। यह मैं और हमारे गुरुजी के ये नुस्खे दिए हुए हैं, और हम इन्हें काफ़ी रोगियों पर आजमाते हैं, और बहुत ही अच्छे नुस्खे हैं, ये सफल सिद्ध नुस्खे हैं। आप इन्हें अवश्य प्रयोग करें। और इस वीडियो को मैं सभी भाइयों से अनुरोध करता हूं कि इसे शेयर करें, जिससे किसी भाई की मदद हो सके। ये आप सभी से मेरी विनती है, और सभी को मेरा नमस्कार। और मैं समय समय पर आपको अनेक रोगों की वीडियो देता रहूँगा, बनाता रहूँगा। नमस्कार।